हेलो भाई लोग, हम आ गए एक दोबारा से एक नई वीडियो के साथ। सॉरी भाई यार, बहुत दिनों के बाद आ रहा हूँ यार। मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी और स्कूल का काम भी था यार, इसलिए बहुत दिनों बाद सॉरी। कोई नहीं, आज हम नई गाड़ी खरीदने वाले हैं, रेंज रोवर। समझ रहे हो भाई लोग, ये हम खरीद सकते हैं। हम ये नहीं खरीद रहे, हम ये खरीद रहे हैं रेंज रोवर। पहले हम एक लेवल इससे करके दिखाएंगे आप लोगों को। मैंने 40 तक लेवल कर रहे थे ना, मैंने 44 तक कर दिया। सॉरी भाई लोग, थोड़ी बाहर की आवाज़ आएगी। थोड़ी आप गेम की आवाज़ सुनो। इतनी थार है 2021। इसको पूरी मैंने पिछले वीडियो में कलर चेंज करवाया था। ये देखो, थार 4x4 कैसा कलर है। आवाज़ देखो यार कैसी है अपनी गाड़ी की। एक बार आप लोग एक बार गाड़ी की आवाज़ चेक करो। चलिए अब चलते आगे। इसके बाद अपना इस लेवल के बाद अपनी रेंज रोवर लेंगे। आवाज़ देखो। अरे यार, होम पे जाना पड़ेगा। होम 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 डिलीवरी ले ली हमने फाइनली रेंज रोवर। कलर भी इसका हम पहले, रुको गाइस, तो कलर को हम खरीदने के बाद खरीद ले। ये कलर बताइए गाइस, कलर आप कमेंट करके बताइए। ये भी हम जेट ब्लैक में रखे, ग्रे में तो हमें मिली है। ये देखिए सारे कलर में आपको दिखा दूँ मैं। कमेंट करके बताना कौन सी गाड़ी अरे कौन से कलर में लोगे, पसंद करोगे। इसे भी हम जेट ब्लैक में रखे या रेड में। मेरे ख्याल से जेट ब्लैक या रेड सा यही अच्छा लग रहा है। और बाकी आप जो कमेंट करोगे मैं वही करूँगा। देखो गाइस, अपनी रेंज रोवर आ गई। अरे ओ भाई, 1 मिनट रुकना यार, ये तो बड़ी बुद्धू सी लग रही है। ओ भाई, बड़ी छोटी सी लग रही है यार। स्पीड है मेरे भाई, रेंज रोवर है। ये लैंड रोवर है, रेंज रोवर नहीं है। इसकी आवाज़ सुनो। फ्लोटिंग करने में मजा है भाई। नहीं नहीं नहीं, ब्रेक नहीं लगी।
कोई नहीं गाइस, अब आप इसकी आवाज़ सुनना। यार क्या हो रहा है गाइस, आप भी देखो। थोड़ी वॉल्यूम हम धीमी कर लेते हैं। गई यार, मैं पबजी खेलना शुरू करूँ गाइस? नहीं। और एक और गेम की वीडियो में आएगी बहुत जल्दी, नई गेम आ गई है, इतनी मस्त है ना। इसमें पैनोरामिक सनरूफ है क्या? पैनोरामिक नहीं है गाइस। अब से गाइस हर संडे या शनिवार को रोज वीडियो आएगी। ये मैं आज या कल अपलोड कर दूंगा वीडियो। पता नहीं एक ही स्टार क्यों मिल रहा है। एक और लेवल पार करके दिखाते भाई, अपनी लैंड रोवर से। स्टॉप ही क्यों लगती इसमें, देखो। फैल जा मेरे भाई, तो फैल ही जा। हाँ हो फट गई, देखो यार रेंज रोवर मेरी थोड़ी जी। रेंज रोवर कोई ना भाई, लोग अभी पार करके दिखाते लेवल, बहुत देर हो गई। और ये गाड़ी कैसे लगी आप लोगों को, आप कमेंट करके बताना। और इस गेम का मैं नाम लिख दूंगा, नीचे देख लेना आप लोग, डाउनलोड कर लेना भाई। देख भाई पढ़ने में ध्यान लगाओ, मेरी इस बार 9 भी है प्लीज। मैं तो छोटा यूट्यूबर हूँ, मुझे इसलिए कोई ज़्यादा देखता नहीं, तब भी भाई थोड़ा पढ़ने में लगाओगे ध्यान।
मेरा भी थोड़ी तबीयत खराब भी है। बहुत लोग क्या आप देखते होंगे टेक्नो गेमर की GTA 5 की सीरीज, सभी देखते हैं, सभी पसंद करते हैं टेक्नो गेमर को। ओ भाई चलो भाई आज के लिए इतना ही रखते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। ये लेवल तो हो नहीं पाया। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल, कमेंट भी कर देना अगली बार इस पे कौन सा कम कलर करवाए। रेंज रोवर तुमने ले ली, बता देना।